पापा न्यूज। पापा न्यूज। पापा, सारा अली खान ने बिना हेलमेट के बाइक पे कार्तिक के साथ राइड ली पापा। ओए, फिर वो शेयर करके ट्रोल भी तो हो गई। फैंस ने नसीहतों से पेज भर दिया। पापा, इम्तियाज अली को लव आजकल 2 के बजट से सारा को एक हेलमेट भी देना चाहिए था पापा। ओए हाँ, ताकि लव आज भी हो और कल भी। वेरी सेफ स्टेटमेंट पापा। पापा न्यूज। पापा न्यूज। आहो, फ्री टू एयर चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आज ही अपने केबल या डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें।